देसी कल्चर जिंदाबाद। चलो अब्दुर्रहमान मोहम्मद हसीब। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है हसीब रहमान और आज हम सब आपको सुनाएंगे एक एक शायरी। तो सबसे पहले शायरी मैं सुनाऊंगा। हाँ जंगल में गया तो टोपी गिरी, हाँ जंगल में गया तो टोपी गिरी, पीछे मुड़ा तो लड़की मिली। पीछे मुड़ा तो गलत बोला सारा, गलत बोला। अब फैजुर रहमान साहब सुनाएंगे। पीछे मुड़ा तो शायरी। आलू मिले, आलू गोल मटोल फैज जैसे मोटे। ओए अरे ये कौन सा वाला? हाँ मैं सुना। अरे बात करो। अब्दुर्रहमान तुम सुनाओ। अस्सलाम नाज़रीन, कैसे आप सभी लोग? जैसे जाते हो खुश रोताबाद रहो, खुश रोताबाद। देसी बच्चा हसन जिंदाबाद। देसी बच्चा